السلام علیکم جی، السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی؟ جناب جی تہاڈا فارم اج وزٹ کرن آئے سی جی تے فارم دے بارے کچھ چیزاں تہاڈے کولوں پوچھاں ہیں جی، وہ تساں سانوں دسنیاں۔ جناب اس خانے دے وچ کیڑے بچے رکھے جاندے؟ 3 مہینے دا لکھیا ہوئے، اس کھانے دے وچ ایک دن تو 4 سے 3 مہینے تک اس کھانے دے بچہ ہوئے گا۔ 1 دن سے لے کر 3 مہینے تک کا بچہ اس خانے میں ہوگا۔ ہاں جی یہ جو سیکشن بنا ہوا ہے علیحدہ ایک کمرہ ہے اور چھوٹا سا اس کا سین بنایا ہوا ہے، اور یہ جو ہے یہ سین کس لیے؟ یہ جناب ہے جڑا یہ سارا کھانا ہے جی، یہ جڑی بکریاں ساڈیاں لیاریاں ہوندیاں نے یا گبھڑاں ہوندیاں نے حاملہ، وہ اس کھانے دے وچ کر دیتی ہیں۔ حاملہ ہاں جی بکریاں اور جو دودھ دیتی ہیں وہ بکریاں وہ اس سین کے اندر اور اس شیڈ کے اندر ہوتی ہیں۔ جی سر، اچھا، وہ آگے کس چیز کا شیڈ ہے؟ وہ آگے شیڈ ہے جی 3 مہینے تو 4 سے 7 مہینے تک بچہ ہوئے گا۔ اچھا، ہاں جی، وہ بچہ ہوگا اس کھانے دے وچ۔ 7 مہینے سے لے کے 11 مہینے تک کا بچہ جی سر، وہ اس سیکشن میں ہوگا۔ ہاں جی۔ اچھا، تو بکریاں ٹوٹل آپ نے کتنی رکھی ہوئی ہیں؟ ٹوٹل بکری ہے جی 150 جانور بن رہا ہے، نر مادی رلا کے جی۔ تو 150 میں سے نر کتنے ہیں اور مادی نر کتنے؟ 43 ہے جی۔ 43 نر ہے، ہاں جی، باقی 107 مادہ ہے۔ مادہ ہے جی، اچھا، یہ نر زیادہ نہیں ہے کچھ؟ نر زیادہ ہے جی۔ 150 بکری کے لیے ویسے کتنا نر ہونا چاہیے 150 جانور کے اندر؟ اسی 3 رکھے ہیں جی۔ 3؟ ہاں جی 3 یعنی رکھے ہیں۔ 150 بکریاں ہوں تو 3 بکرے کافی ہیں؟ 3 بکرے کافی ہیں جی۔ اچھا، ہاں جی، تو آپ نے کون کون سی نسل کی بکریاں یہاں رکھی ہوئی آپ ہیں؟ کے کول ہیں جی بتل بھی ہے جی۔ بیتل جو دودھ دینے والی نسل ہے، سب سے زیادہ دودھ دیتی ہے؟ ہاں جی، اچھا، مکھی چینی بھی ہے جی فیصلہ آبادی، مکھی چینی فیصلہ آبادی وہ بھی دودھ دینے والی وہ بھی نسل ہے؟ دودھ دینے والی نسل ہے۔ ٹھیک ہے، سارے کول 2 نسلیں ہیں جی۔ 2 نسلیں ہیں۔ ہاں جی، اچھا، ان میں بیتل کون سی ہے آپ مجھے بتا سکتے ہیں؟ ہاں جی بتا سکتے ہیں جی۔ جی، بتل سارے کول جڑا اصل بتل ہے سارے کول نال ہے۔ کھڑا کریں گے۔ یہ اصل بیتل نر ہے، ہاں جی ماشاءاللہ بہت وزنی اور بہت بڑا نر ہے یہ۔ جی، ایک اندازے کے مطابق اس کی قیمت کتنی ہوگی؟ اس کی قیمت ہوئے گی جی 50,000۔ 50,000 بیتل نر کی، جی ہاں، اور بیتل مادہ بھی ہے؟ نکل مادہ بھی ہے سر۔ دکھائیں گے جی۔ اچھا، یہ بیتل مادہ ہے۔ ہاں جی، یہ اس کے گلے میں یہ آپ نے ایک نمبر ڈالا ہوا ہے، یہ کس چیز کا ہے؟ یہ سارے مالکاں نے ڈالا ہے بھی یہ ہر بکری جی گبن ہوئے گی ہاں، اور گبن ہوئے گی اس کی ڈیٹ لکھی جائے گی۔ اچھا، جو یعنی حاملہ ہو جائے گی بکری اس کی ڈیٹ لکھی جاتی ڈیٹ ہے لکھی جاتی اس ہے اس کے اوپر؟ ہاں جی، اچھا، تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کب بیائے، کب یعنی بچے دے گی۔ بھجیا بیتل ویسے عموماً کتنے بچے دیتی ہے؟ اصل جی بتل 2 ہی بچے دیتی ہے۔ 2 بچے ہی دیتی ہاں ہے۔ جی، اچھا، دوسری آپ نے بتایا وہ فیصل آبادی کون سی؟ مکھی چینی، مکھی چینی وہ کون سی ہے؟ دکھائیں گے ہمیں۔ ہاں جی، اچھا، یہ جو ہے جی سر، بکری آپ نے مجھے دکھائی ہے بیتل، جی اس کی قیمت اندازاً کتنی ہوگی؟ اس کی قیمت جی مالک تو نہیں دیں گے 25,000 کی۔ نہیں وہ تو ٹھیک ہے کہ نہیں یہ بیچنے کے لیے نہیں ہے، لیکن بندہ باہر سے کہیں سے لیتا ہے یا کوئی بھی لیتا ہاں ہے جی، تو یہ کتنے کی ہوگی؟ یہ 20,000 دی ہوگی جی۔ 20,000 روپے کی تقریباً ہاں جی، یہ مل جائے گی۔ یہ اپنا پہلن ہوگی یا یعنی اس یہ کے بچے؟ تیسرے سوئے جی۔ یہ تیسرے سوئے میں۔ ہاں جی، اگر کوئی چھوٹی پٹ لیتا ہے جی تو وہ کتنے کی ہوگی؟ وہ 10,000 دی ہوگی۔ 10,000 کی پٹ ہاں جی، بیتل مل جائے گی جی اچھی ہاں، نسل کی۔ وہ مکھی چینی مجھے بتائیں گے کون سی ہے؟ مکھی چینی سارے کو فیصلہ بدلی دے ہوگی۔ اٹھ اٹھ کیا ہے؟ یہ فیصل آباد مکھی چینی نسل ہے۔ جی سر، اچھا، اس کی نشانی کیا ہے؟ پتہ کیسے چلتا ہے کہ یہ مکھی چینی اور یہ بیتل ہے؟ اے نسل اے رنگ تو جی۔ اچھا، یہ رنگ، یہ مخصوص رنگ ہے مکھی چینی کا؟ ہاں جی، اچھا، یہ مکھی چینی جو ہے، جی سر، بس ٹھیک ہے جانے دیں، یہ دوسرے نمبر پہ اے مکھی چینی فیصلہ آبادی، نر ہے، اے مادے یہ بھی مادہ ہے، ہاں جی، یہ بھی مکھی چینی، یعنی یہ جو ڈب ہوتے ہیں کالے سفید چھوٹے چھوٹے داغ، ان سے پتہ لگتا ہے کہ یہ مکھی چینی فیصلہ آبادی ہے۔ جی سر، یہ جو دوسرے یا تیسرے سوئے کی مکھی چینی ہے، جی یہ کتنے کی مل جاتی ہے باہر سے اگر لیں تو؟
ਬਾਹਰ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਡਿਫਾਲਟ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਅਗਲੇ ਵੇਚਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਜਬੂਰੀ ਤੋਂ ਵੇਚ देते हैं। यानी मक्खी चीनी जिसके पास है वो बेचता नहीं है। नहीं बेचता जी। अच्छा, अंदाजन कितने की मिल जाती है? अंदाजन वो मिल जाती जी, अगर व्यापारी को लगवाना तो आधी रोजी रास्ते के 15,000 की मिल जाएगी। 15,000 की मक्खी चीनी नहीं मिल तो जाएगी। 25,000 की 30,000 की फैसलाबादी मिलेगी। और पट कितने की मिल जाएगी, यानी छोटी जो बकरी है? 15,000 की। 15,000 हाँ जी। की। आपके पास कोई पट खड़ी है मक्खी चीनी की? मक्खी चीनी खड़ी जी। दिखाएंगे। ये सामने वाली नहीं? ये सामने हाँ, ये मक्खी चीनी है। अच्छा, ये जो मक्खी चीनी पट है जी, ये अंदाजन बाहर से कितने की मिल जाएगी? ये बाहर से मिलेगी व्यापारी को 6 तो 7,000। 6-7 हजार रुपए में मिल हाँ जाएगी। जी। कितना टाइम लेगी ये तैयार होने में, यानी हामला होने में? हमला होने में जी खुराक के सिर ते होंदी है जी, साल दे विच तैयार हो जाती है। साल में तैयार हो जाएगी। हाँ जी। यानी अगर कोई बंदा फार्म बनाता है बकरियों का जी सर। तो पट्टे अगर वो ले लेता है, मिसाल के तौर पे उसने 10 पट्टे ले ली, कुछ मक्खी चीनी ले ली, कुछ फैसला अपना वो ले ली, भीतर ले ली, जी सर। साथ में टेडी भी रख सकता है। टेडी भी रख सकता है, लेकिन ये है भी वो क्रास जो है ना, हाँ। वो क्रास वो आप नस्ल का बच्चान होवे, फिर मादा होवे, उस तो बाद यानी प्योर नस्ल लेनी है जी। तो भीतल के लिए भीतल नर, जी हाँ, और मक्खी चीनी के लिए मक्खी नर, और टेडी के लिए टेडी नर। टेडी नार जी। या और अगर ये तीनों किस्में रख ली जाए, 3-3 4-4 बकरियां, जी सर। और नर किसी एक ही किस्म का रख लिया जाए, क्रॉस हो जाए, तो उससे क्या नस्ल फर्क उस पर पड़ सकता है? वो जेडी टेडी है, जो टेडी दे विच भी क्रास होएगा, हाँ। वो दूसरे सूबे तीसरे सूबे जाते वो कोई ना कोई आपदा या नानके जाएगी या दादके जाएगी, यानी चेंज कर जाएगी, चेंज कर जाएगी, नस्ल चेंज हो हाँ जाएगी। जी। अच्छा, लोग ये कहते हैं, मैंने ना पहले एक वीडियो बनाई, मैंने लोगों को कहा कि जो पट है जी। वो 7-8 हजार रुपए में मिल जाती है। जी सर। लोग मेरी इस बात को ना, काफी लोगों ने कहा जी नहीं मिलती। आप क्या कहते हैं कि ये मिल जाती है? ये बारू मिल जाती है, व्यापारियों को मिल जाती है जी। मिल जाती है। टेडी सस्ती होती है? टेडी सस्ती होती है जी, टेडी की पट तो 7-8 हजार से भी नीचे मिल जानी चाहिए। बिल्कुल मिल जाती है जी। टेडी कितने बच्चे देती है वैसे टेडी अमूमन? 3-3 भी देती है जी। 3-3 बच्चे भी दे असल देती है। जेडी टेडी बकरी वो 5 बच्चे भी देती है। 5 बच्चे भी देती है। जी हाँ। सस्ती भी होती है और बच्चे भी ज्यादा देती बच्चे है। भी ज्यादा देती है। एक जो बकरी हामला होती है, बच्चे पैदा करती है, कितने टाइम में बकरी तैयार हो जाती है, यानी हामला होने के लिए? अगर नारो वे जनाब बेच छुट्टा है ना, कि बकरी तकरीबन 21 टपा के ना, तो बकरी गबन हो जाती है जी। नहीं, वो तो हो जाती है। बच्चा जो है, हाँ जी। मिसाल के तौर पे ये आपका बच्चा है, जी। ये बैठा हुआ, जी सर। ये कितने महीनों में तैयार हो जाता है कि ये हामला हो जाए? ये हमला हो जाएगी ये जी 10 से 11 महीने तक ये हमला हो 10 से 11 महीने में जी हाँ। हामला हो जाएगी। आपने ये 150 बकरी रखी हुई है, जी सर। ये कितनी जगह है जिसमें फार्म बना हुआ है? ये 2 कनाल 15 मरले जी। 2 कनाल 15 मरले, यानी 40, 50 और 55 मरले में। जी हाँ। 55 मरले में 150 बकरियां आपने पाली हुई है। जी सर। तो अगर 10 बकरियां रखनी हो, किसी ने स्टार्ट करना हो, ऐसे छोटा सा काम शुरू करना हो, उसके लिए कितनी जगह काफी रहेगी? ये जो आपका छोटा सा ये हाथा है, इसमें 10 बकरियां आराम से रह सकती हैं? 10 बकरियां आराम से आ जाती हैं जी। 10 बकरियों के लिए एक नर काफी है, एक नर काफी जी। यानी ये एक आप कमरा और ये छोटा सा सहन हो, सेम है जी। तो इसमें 10 बकरियां आराम से रखी जा आराम से सकती रह हैं। सकती ये जगह एक मरला होगी या ज्यादा है? एक मरले तो ज्यादा जाए। 1.5 मरला, 1.5 मरला होगा जी। यानी ये तकरीबन 1.5 मरला है। जी सर। इसके अंदर ये तकरीबन 400 फुट स्क्वायर, 1.5 से 2 मरले हो सकता है। 1.5 तो 2 मरले, 400 स्क्वायर फीट है। यानी जी। इसमें कितनी बकरियां रख सकते हैं? 10, 12, 15, 20, 10 भी रख सकते हैं, 15 भी रख सकते हैं। 15 भी रख सकते हाँ हैं। जी। यानी एक मरले की जगह में 10 बकरियां आराम से रखी जा सकती हैं। बेशक जी। अच्छा, इनकी खुराक क्या, आप इसको खुराक क्या देते हैं? इसकी खुराक है जी, बकरी की खुराक है सबसे पहले तो जंतर। जंतर? जी सर। अच्छा, जंतर तो अलावा है जनाब किक्कर। किक्कर? हाँ जी। सर्दी में किक्कर। किक्कर जो है आप कैसे, यानी इनको चराने के लिए ले जाते हैं या किक्कर छांग के यहाँ लेके आते हैं? किक्कर छांग के ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਖਵਾ ਦਿੰਦੇ ਜੀ। अच्छा, ਤੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਜੀ। ये 150 बकरी संभालने के लिए जी सर। सिर्फ इस फार्म के लिए कितने बंदे रखे हुए हैं? ਅਸੀਂ 2 ਬੰਦੇ हैं जी। 2 बंदे इस फार्म के लिए। हाँ जी। तो दोनों की ड्यूटियां अलग अलग हैं या बस मिलजुल के काम कर लेते ना हैं? मिलजुल के जी। इनके लिए चारा काश भी करते हैं? काश भी करते हैं जी। 150 बकरी के लिए कितना चारा काश करते हैं आप? ਅਸੀਂ करते हैं जी बस 10 तो 12 किले जी। 10 से 12 एकड़, हाँ जी। यानी ये हिसाब हुआ 15 बकरियों के लिए 1 एकड़। हाँ जी। हाँ, जो लोग ये काम करना चाहते हैं वो ठेके पे भी ले सकते हैं, अगर अपना रकबा है तो उसके लिए भी बेहतर है। बेशक जी। 1 एकड़ में 15 बकरियां आराम से पाली जा जी सकती हैं। सर।
تو बकरी कितने महीनों के बाद जो है ना वो बच्चा देती है हामला होने के बाद? 5 महीना बाद जी। 5 महीनों के बाद। जी सर। अच्छा, ये दूध भी देती हैं? दूध भी देती है जी। आप इनमें से 107 बकरियों में से डेली कितना दूध निकालते हैं बच्चों को पिलाने के बाद? ਅਸੀਂ सर बेचते नहीं जी। नहीं बेचते तो नहीं है, जी सर। लेकिन कुछ निकालते भी तो होंगे ना? निकालते हैं ਅਸੀਂ आप ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਚੋ ਕੇ ਤੇ ਬੱਕਰੇ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਦੇਣੀ ਦਾ। अच्छा, बस अपनी चाय शाय बना ली, बाकी जो है ना बच्चों के लिए ही होता है। बच्चों के लिए या ਅਸੀਂ ਬੱਕਰੇ ਨੂੰ ਪਿਲਾ लेकिन चलो ये आप तो नहीं निकालते, लेकिन जिन्होंने छोटा काम करना है जी सर। वो लोग अगर 10 बकरियां उन्होंने रखी हुई हैं और वो दूध देती हैं जी सर। तो 10 बकरियां कितना दूध दे देंगी? वो तो नस्ल के मुताबिक ही दूध ये 3 नस्लें, उसमें टेडी है, भीतल है और फैसलाबादी है। टेडी सिर्फ बच्चा ही पाल देगी। टेडी सिर्फ बच्चे पालेगी, दूध नहीं देगी। नहीं जी। फैसलाबादी कितना दूध दे देती है? फैसलाबादी ਜਿਹੜੀ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਅਸਲ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰੜੇ ਦਾ ਮਾਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। अच्छा, ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਵੀ ਉਹ किलो को दूध देती है जी। यानी बच्चों को पिला के भी किलो दूध दे देती है? सर। एक वक्त या दोनों वक्त? एक वक्त। एक वक्त। यानी दिन में 2 मरतबा चोते हैं? जी सर। ये दोते हैं, यानी किलो सुबह किलो शाम, 2 किलो दूध एक बकरी देती है। अगर अच्छी बकरी रखी हो 10 बकरियां, मक्खी चीनी या अपना ये बीतल कितना दूध दे देती है? बीतल जी असल बीतल बकरी है वो बच्चे नु पिवा के ना ते पहले नंबर पे तो 3 महीने कभी वो चोई नहीं ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, लेकिन अगर कोई चोना चाहे ਤਾਂ ਕੋਈ ਚੋਣਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਗਣੇ ਕਾਫੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਯਾਲੀ ਭਰਾ ਉਹ ਬੱਚਾ ਜੰਮਦੇ ਹੀ ਵੇਚ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਆਦਾ ਦੁੱਧ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦੁੱਧ ਵੇਚ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਆਪਦਾ ਮਾਲ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਮੁਲਕ ਕਿੱਕਰ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਪਾਇਆ ਜੰਤਰ ਲੈ ਤੇ ਪਾਇਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬੱਕਰੀ 2 ਕਿਲੋ 2.5 किलो दूध देती है एक वक्त का, यानी 4 किलो दूध बीतल दिन में दे देती है। 10 बकरियां रखी हों तो 40 किलो दूध निकल आता है, 1 मन। दूध का रेट है इस वक्त 60 रुपए किलो। 6 चौका 2400 रुपए का एक दिन में दूध सेल करते हैं अयाड़ी, ऐसे ही है जी हाँ। तो वो जो बच्चा पैदा होते ही बेच देते हैं, वो बच्चा कितने का बिक जाता है? वो बच्चा जी असल बीतल का वक्त बच्चा है जी वो 6000 में बेच देते हैं, 8000 में बेच देते हैं। असल बीतल का बच्चा पैदा होते ही जी। जबरदस्त, यानी बच्चे के पैसे अलग से मिल गए। 2 बच्चे अगर हुए तो 12,000 रुपए, तकरीबन 12-13,000 रुपए बच्चों के मिल गए। और उसके बाद दूध, बकरी दूध कितने महीने देती है? दूध देती है जी 3 महीने। 3 महीने रेगुलर दूध देती है। बच्चा पैदा करने के बाद 21 दिन के बाद दोबारा हमला हो जाती है, यानी अगला प्रोसेस फिर शुरू हो जाता है। 21 दिन ये महीना 3 महीने यानी दूध देगी, बच्चे पैदा करने से 2 महीने पहले दूध बंद कर देगी। लेकिन अगर बच्चों को दूध पिला रही है फिर तो 5 महीने पूरा दूध देती है। सर हाँ, फिर बच्चा है ना थल्ले उसने दूध नहीं छोड़ते, 2 महीने दूध पिलाएगी, फिर 2 महीने दूध पिलाएगी बस। अगर बच्चा नहीं है तो 3 महीने दूध दे देगी। 2 महीने 2.5 महीने तक सिक्के 3 महीने काटी जाती है। इनको साइलेज भी खिला सकते हैं? नहीं, सारा सा नियम जाया, आजमाया नहीं है अभी तक। वैसे खा लेती हैं, आपको कुछ अंदाजा है? खाते हैं जी। तूड़ी खाती हैं ये? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। तूड़ी के ऊपर अगर खल वंडा या आटा थोड़ा हो फिर भी नहीं खाती? सर वो बन पाती है, खा जाती है वैसे? खा जाती है लेकिन वो बन पाती है। अच्छा, मैंने तो ये सुना है कि बकरी को भूख लगी हो तो ये लकड़ी भी खा जाती है? खा जाती है वो भूख हो तो केड़ी शानी मैंने देखा था एक बंदे ने जो है ना वो खकड़ियां नहीं होती इसकी कपास की डोडियां, वो फेंकी हुई थी, वो खा रही थी बकरी। सर्दी दे विच खानी है ना जी, खा जाती है सर्दी दे विच खा जाती है। अच्छा, अगर 1 मरले का फार्म, 1.5 मरले का या 1 मरले का फार्म हो, ऐसा जैसे छोटा सा ये है, दोबारा मैं एक व्यू दिखा दूं कि ये छोटा सा एक सेक्शन, ये खाना, एक कमरा और ऐसे आगे छोटी सी बाड़ या दीवार बना के फार्म बनाया हो, 15 बकरियां आराम से पाली जा सकती हैं। इनके लिए 1 एकड़ रकबा जो है उस पर चारा काश किया जाए तो वो इनके लिए काफी है। आप क्या समझते हैं कि ये कारोबार मुनाफा देते हैं? तो कितना मुनाफा दे सकता है? यानी ये 15 बकरियां हैं, एक नर उसके साथ छोड़ा हुआ है, 1 साल के अंदर कितने पैसे कमा सकते हैं? 2 मरतबा बकरियां सोएंगी साल में? हाँ, 2 सो जाएंगी, 2 मरतबा सोएंगी, यानी 2 बच्चे दें तो 15 बकरियों के 30 बच्चे होंगे। 30 बच्चे होंगे, यानी 15 बकरियां, एक नर, 16 जमा 30, ये हो गए 46, यानी 1 साल में 30 बकरियों से 46 हो जाएंगी। ऐसे ही है, दूध भी देगी और बच्चे भी अलग से पाले जाएंगे। तो ये तो मैंने एक छोटा सा बताया, यानी कि इतना अगर बड़ा फार्म हो तो फिर बड़ा फायदा, छोटा काम है तो छोटा फायदा, जितनी इन्वेस्टमेंट उतना ज्यादा फायदा इसमें हो सकता है। तो जंतर यहाँ लगा हुआ है आपका? हाँ जी। कहाँ पे है? आपने कितना जंतर लगाया हुआ है? 4 किले की। 4 एकड़ और 9 एकड़। उसमें आपकी गायों के लिए तो नहीं उसमें से जंतर करता, सिर्फ बकरियों के लिए? बकरियों को वहाँ छोड़ते हैं या जंतर यहाँ काट के लेके आते हैं? ना, वहाँ छोड़ते हैं।
बकरियों को वहीं जंतर पे छोड़ देते जी हैं सर। रोजाना या एक दो दिन छोड़ के? ना रोजाना जी। रोजाना वो जितना उन्होंने खाना होता है वहीं से खा लेती हैं, दोबारा वापस ले आते जी हैं। सर। कभी बकरियों को बांधते भी हैं आप? ना सर जी। बकरियां खुली रहती हैं जी सर। सारा साल? जान तो इनकी बीमारियां क्या आती हैं इनकी? इनके बीमारियां आती हैं जी, मुंह खोर आता है जी। मुंह खोर? हाँ जी। उसकी अलामत क्या है? उसकी अलामत है जी, हम काफी लोग ने जो टीके लवांदे हैं, ते काफी लोग नहीं लवांदे। नहीं वो तो हो गया ना इलाज। जी सर। इन निशानी के पता किमें लगता है कि मुंह खोर आ गया है? मुंह खोर आ गया जी, उसका पैरा में जड़ा ना वो लंगड़ी हो जाएगी। पैरों से लंगड़ी हो जाएगी, पैरों में दर्द शुरू हो जाता है, खुरों के दरमियान में हल्की हल्की सोजिश आ जाती है और चारा खाना बंद कर देती है। बेशक जी। अच्छा तो उस तो अलावा जी दूसरी निशानी उन्होंने ये है भी जेडे मसूड़ है ना जी, ये दंदों के साथ ये मसूड़ा के थले दाने बन जाएंगे। मसूड़ों के नीचे दाने बन जाते हैं, उसकी वजह से चरना बंद कर देती चरना है। बंद कर देती तो उसका इलाज क्या है? है। उसका इलाज है जी, डॉक्टर ने बुला लिया, जेड़ा साडी समझ में आया असा आप दा कर देना होंदा है, ते जेड़ा डॉक्टर दा है वो डॉक्टर कर देना जी। अच्छा जी सर। साल के अंदर जी सर। इन 150 बकरियों में से कोई बकरी मरी भी है? साढ़े 2 बकरियां मरी हैं। 150 में से एक साल में 2 बकरियां मरी, छोटी या बड़ी? एक छोटी मरी है ते एक बड़ी मरी है। किस वजह से मरी हैं? उन्होंने जनाब बीमारी पई सी, बीमारी की वजह से। मुंह खोर? मुंह खोर भी सी ते पहले भी जरा वो सूंदी जात उन्हें बच्चा मर गया सी, उनका बच्चा पेट में मोया होता है। अच्छा पेट में बच्चा मर गया जिसकी वजह से इन्फेक्शन हो गया। हाँ जी सर। चौड़े मार बीमारी भी आती है? चौड़े मार भी आती है। अच्छा उसका कोई इलाज है? उसका इलाज है जी, उनका डॉक्टर साहब ने पता होंदा है, असि तो दस देना होंदा भी बकरी फलानी बीमार है, वो डॉक्टर आएगा वो वेख के दस देगा। चले चौड़े मारे जी। मैं एक नजर और जी फार्म दिखा लूं। बहुत मेहरबानी आपने जी टाइम दिया। बकरियों एक मरतबा में फिर जरा थोड़ा सा ना रेट का आइडिया लोगों को हो जाए। इसको खड़ा करेंगे जी, ये बच्ची को। ये कितने महीने की है? ये जी 5 से 6 महीने की है। 5 से 6 महीने की। ये कितने की होगी अंदाजन? अंदाजा नहीं होगी 4 तो 5 हजार की। दोबारा बताना। 4 तो 5 हजार की। 4 से 5 हजार की इस वक्त है। ये तकरीबन 7 महीने की। जी सर। यानी फार्म अगर बनाना है किसी ने तो ऐसी बकरियां भी लेके शुरू किया जा सकता है। असल जेडी निकर साडे कोल सा प्लान कीती है इस नर की बच्ची एक है, ये 4 महीने की है। ये 4 महीने की है। ये तो काफी बड़ी लग रही है 4 महीने की। मुझे तो ये लगता है कि अगले 1 या 2 महीने में शायद ये हामला भी हो जाएगी। जबरदस्त। असल जेडी साडी बिसल असल मक्खी चीनी फैसलाबादी साडे कोल ए निशान है। असल मक्खी चीनी ये है, इसमें कोई क्रॉस नहीं है। कोई तरह ये कितने सूए पे है? ये पहली प्लाट है, पट है, अभी हामला नहीं है? हामला है जी, हामला है, तैयार है, यानी बच्चे देने वाली है। जी सर। जबरदस्त खूबसूरत बकरी है माशाल्लाह। बहुत फार्म आपने बड़ा खूबसूरत बनाया हुआ है, जो सबसे अच्छी बात है ना जी। फार्म माशाल्लाह आपका बहुत जबरदस्त है। और ये जो आपने इसके सेक्शन बनाए हुए हैं ना कि बच्चों के लिए अलग और बड़ों के लिए अलग, ये बड़ी जबरदस्त चीज है। ठीक है भैया, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत आपका कीमती टाइम लिया मैंने, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। दोस्तों जबरदस्त कारोबार है, इन्वेस्टमेंट आपके सामने है, अखराजात भी आपके सामने।